नमस्कार दोस्तों, जय माता की। स्वागत है आपका लता पाठक ब्लॉग में। तो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं आप लोग बढ़िया होंगे। तो शुरुआत की जाए आज के ब्लॉग की। तो दोस्तों, मेरी शुरुआत हो रही है सुबह सुबह चाय बनाने से। मैंने कहा चाय बनाने से पहले गैस को साफ कर लूँ, यहाँ पर जो फैला हुआ है उसको समेट लूँ, उसके बाद में चाय बनाती हूँ। दोस्तों, चाय पीने के बाद फिर सोचती हूँ क्या बनाया जाए, नाश्ता पानी फिर खाना। दोस्तों, सुबह सुबह चाय का बहुत बड़ा अमल लगता है। बगैर चाय के तो मुझसे कुछ काम ही नहीं होता। और बच्चे भी उठ चुके हैं, तो मैंने कहा चाय बना के चाय पिला देती हूँ, उसके बाद झाड़ू पोछा करते हैं। झाड़ू पोछा तो दोस्तों वैसे प्रिया ही करती है, जब से प्रिया आई है तब झाड़ू पोछे का काम प्रिया का, मेरा नहीं है। मेरा काम किचन का ही है, मैं वही पूरा नहीं कर पाती हूँ टाइम पर। भाई चाय के लिए उठ जाओ, चाय लेके आ रही हूँ। जो उठेगा उसी को चाय मिलेगी, सोए वालों को चाय नहीं मिलेगी। फलदानी वाले उठ गए। दोस्तों, इनकी मस्ती देख रहे हो। ये बेल्दी को परेशान कर रहा था। बेल्दी ये सोया तो बेल्दी ने उसका गला दबा दिया अपनी टांग से। अरे बेल्दी छोड़ दे, मासूम बच्चा है, वैसे मत दबा उसको, मासूम बच्चा है वो, दब जाएगा बेटा। तू तो उसकी जान लेने पे तुला है ये। अरे तेरा हाथी ऐसा पैर है, उसके शरीर में इतनी जान नहीं है, बच्चा मासूम बच्चा है। अरे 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 भैया ये चिढ़ गया, ये सोचा मुझे प्यार कर रही। ये भगवान, कहाँ मैंने छेड़ दिया तेरे को बेल्दी, कहाँ छेड़ दिया? तो बता, तू तो हाथी ऐसा पैर इसके ऊपर रखा था, वो हटा रही थी मैं। मुझे क्या पता महंगा पड़ेगा मुझे तेरा प्यार। हो गया, इनका प्यार चल रहा है, इनका खेल चल रहा। आजकल तो बेल्दी के मजे आ रहे हैं, खेलने के लिए साथी मिल गया एक। पर दोस्तों, बेल्दी ज़्यादा खेल नहीं कर रहा इसके साथ। रात भर तो खेल मन आता तब खेलता है ना, वैसे नहीं खेलता। हमको नहीं बोलने देगा उससे, अपना भले ही बोल जाएगा। वो देखो इनकी चल रही है मस्ती। है अंगारे। बेल्दी क्या बदतमीजी है? मेरा फोन उठा रहा था ना, वो चप्पल उठा तो चप्पल ले चल, हम दोनों चलते हैं। आजा, ले जाओ, चिमकाने को ले जा। पधारो पधारो पधारो, राधा मैडम पधारो पधारो पधारो। हाँ, वो खुशी के हमारे बुआ आई, बुआ आई, बुआ आई। पैर सुना मेरे? हाँ, पाँव छू रहा। बुआ बहुत दिनों बाद दिख रहे हो, बोलो पाँव छू देता हूँ। मैंने कहा आवाज बुआ की लग रही है, बुआ आ गई है। हाँ, आना पड़ेगा। आओ आओ। कहाँ से आ रही हो? ये हल्द्वानी से आ रही हैं। मैंने यही तो बोला, मैंने कहा शोभा मैडम कैसे आ गई बिना बताए। इस समय तो उनसे कहा ही नहीं था। आज पता था ना वीडियो बननी है। हाँ। मैं घर जाऊंगी फिर। सही कहा, दिमाग है। रास्ते। अरे देरानी तेज बहुत है ना, बहुत ही तेज है। तेतावनी है, तेतावनी। थैंक यू। खाली ग्लास से थैंक यू। पानी ला रही है, बोतल है भाई, खाली गिलास। प्यासी आई आंटी, कम से कम पानी तो पिलाई दूं, बुआ को भी पिला दे। खाना ठूस के आई हूँ। खाना ठूस के आए? अच्छा, क्या खाना खाया तुमने आज? हाँ, पूरा महिलाओं का इनको दिखाया था। हाँ, महिलाएं भीड़ बहुत है। पता है वो मीटिंग थी महिला दिवस उसकी। तो दोस्तों, हमारी टीम इकट्ठा हो गई है। शोभा, तारा, राधा, प्रेमवती और मैं तो कुछ भी नहीं हूँ। क्यों? सब कुछ तुम ही हो। मैं सब कुछ काम, मैं जहाँ को जिधर को धकेल देते मैं उधर चली जाती हूँ। हाँ, बहुत दूर के मेहमान आए हैं यार। इसमें तो कंटेंट ही चाहिए। हमको कल लड़ो, चैन से मैं बैठा अच्छा नहीं लग रहा। आंटी चैन से बैठी। आज परसों तुम गोरे हुए थे तब तो बड़ा कह दिया गोरे, और आज काली हो गई। हाँ, आज काली हो गई। चुप, आज काले हो रहे हो। ना ना, गोरी हो जाएगी। नहीं आज नहीं हो रहा, उस दिन ही चेहरा होता। आज सर दर्द हो रहा है। चेहरा उस दिन खुद अलग ही पहचानने में आ रहा था। दूसरा कहाँ गया? तेरे इतना भी लड़बड़ाहट मत करो यार, आराम से जाओ। मौसम खराब हो रहा तो क्या हुआ, थोड़ा भीगते हुए जाना है ना, मजा तो तभी है राधा? बची जरा। मैं क्या कह रही हूँ? हमने उसको मत क्या, बुआ को मत क्या, हमने कुत्ते को क्या, आंटी की बुआ की चप्पल काट। मैं नहीं बचाई है बुआ की चप्पल। तू कह अपने को बेल्दी को,
मैं क्या कह रही हूँ, इस उसमें ठंड में बारिश नहीं हुई थी तो इसलिए आज बारिश का मजा लेते हुए जाओ ना। हाँ नहीं यार बुखार आ रहा है वैसे तुमको। बुखार तो सभी को आ रहा है, हमको भी आ रहा है बुखार दोस्त ऐसा नहीं है। चलो फिर कल मिलते हैं फिर। हाँ चलो बाय। तुम भी चल देते हो? सामान देखती हूँ ना। अच्छा अच्छा ठीक है फिर चल। हाँ चलो ठीक है फिर बाय। हाँ बाय, कल मिलते हैं ठीक। दोस्तों बहुत दिनों बाद ये दीदी आ रही है आज। हाँ टाइम ही नहीं मिलता है, टाइम ही नहीं मिलता है वाला, टाइम ही नहीं मिलता है आने का। हाँ काम ही काम है अब। सही बात है, होता ही है यार। तो दोस्तों बहुत दिनों बाद दीदी आई हैं तो अच्छा लग रहा है। अभी तक हम वीडियो बनाते हैं तो दीदी से बात नहीं कर पाए। आज जरा मंगलवार था, थोड़ा टाइम मिल गया। तो काम करके आई अभी वीडियो वो सब्जी काट आई, आलू सब्जी बनाई, हाँ फिर अपना चाय बनाई। फिर और कितना काम करोगे। दोस्तों ये दीदी के मायके में क्या जितेंद्र की मम्मी भी ना, हाँ तो जितेंद्र की मम्मी रहती है, वो हमारा ब्लॉग और वीडियो देखती हैं, उन्हें बहुत अच्छा लगता है तो हमें बहुत याद करती हैं। तो रोज दीदी से कहती है जब भी जाओगे तो हम मेरी बात करा देना। तो जितेंद्र की मम्मी बहुत बहुत धन्यवाद आपका जो आप ब्लॉग देखते हो। और जब भी काला ढूंगी आओ दीदी के यहाँ तो हमारे यहाँ भी आना, हम भी बगल में ही रहते दीदी लोगों के, तो हमसे भी मुलाकात करके जाना। हाँ भाई तुम्हारी मैथी वाले मम्मी बनाई आपको। हाँ धन्यवाद धन्यवाद मुबारक तुमको भी। हाँ और बहुत बहुत धन्यवाद। और अब मेरे को इतना कहना नहीं आता ना तो ये प्रणाम तो कर। अच्छा अच्छा ये जरा शक्ल दिखाना तो अपनी। आओ हीरो जरा शक्ल दिखा दो हमारे कैमरे में, हमारे सब्सक्राइबर भी जानेंगे ना कौन है हर्षित। 40 तो बोले यार। हैं? अरे तो क्या हुआ 40 से 40 से बढ़ जाएंगे। थप्पड़ मार दूंगी, नेट खत्म कर दिया तूने मेरा। 0 बट्टा 0 हो गया। मौसम खराब हो रहा है, बिजली कड़क रही, कब बरसे ना। तो मौसम वाकई में ही बरसने वाला, बहुत बिजली कड़क रही है। थोड़ा बहुत होगा, ओले पड़ेंगे, बारिश तो मुश्किल है। हाँ चलो मौसम ठंडा होगा, ओले तो नहीं पड़ने चाहिए यार। बारिश हो जाए सही है, ओले नहीं पड़ने चाहिए, ओले पड़ेंगे तो फसल का नुकसान हो जाएगा। दोस्तों आज फिर खांसी हो रही, तो मैं अपने लिए दवाई बना रही हूँ। ये है, इसमें पिपली है, काली मिर्च और इलायची, तीनों मिर्च है और मैंने तो भून लेती हूँ। अब मेरे खांसते हालत ख़राब हुई, खांसी का सिरप पी रही, उससे भी आराम नहीं मिला, तो ये दवाई बना रही मैं अपने लिए। ये एक बार पहले भी बनाई थी, मैंने आपको भी बताया था, तो इससे बहुत आराम मिला था, तो मैंने कहा आज फिर यही बना लूँ दवाई। तो दोस्तों इसमें मैंने ले रखे हैं 7 काली मिर्च और 7 ये पिपली और 3 ये बड़ी वाली इलायची, और इनको तीनों को हल्के हाथ में भून लेती हूँ मैं। भूनने के बाद दोस्तों इनको महीन करके पीसना है तीनों के एक साथ। उसके बाद इनकी 17 पुड़िया बनानी है। तो दोस्तों इलायची को मैं छिल लेती हूँ और इसके छिक्कल बाहर निकाल देती हूँ, क्योंकि भुन गई है और थोड़ा ये अंदर भी भुन जाएगी बस। और इसे भून लेती हूँ हल्के आँच में। अब ये पिपली फूलने लगी है। तो दोस्तों इनको भूनने में कम से कम 5 मिनट लगते हैं और मेरे भून के रेडी हो गए। अब मैं इनको कूट लेती हूँ, और कूटने में भी दोस्तों कम से कम 2-3 मिनट लगते हैं, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता। और दोस्तों ये दवाई बहुत जल्दी आराम करने वाली, बहुत जल्दी फ़ायदेमंद है। तो इसकी मैं दोस्तों पीसने के बाद, महीन पीसने के बाद पुड़िया बना लूँगी 17। तो दोस्तों उसके बाद 3 टाइम खाना दोस्तों, सुबह दोपहर शाम, और वो खाना शहद के साथ, एक आधा चम्मच शहद और उसमें 1 पुड़िया मिला के खानी है। और दोस्तों ये एकदम फ़ायदा करेगी, आप भी ट्राई ज़रूर करना। दोस्तों अब देख रहे हो, पहले मैं 17 पुड़िया बना रही हूँ। अब मैंने 17 पुड़िया बना के बिस्तर में रख दी। अब इनमें बराबर में मसाला रख रही हूँ। अगर मैं 1 पुड़िया बना के पहले रखूँगी तो ऐसे दोस्तों पता नहीं लगेगा, कभी कम ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए मैं हाथों हाथ पुड़िया में सब में मसाला बराबर रख दे रही हूँ। उसके बाद 1-1 पुड़िया बांध के मैंने एक थैली में रख लूँगी। तो भाई क्या कर रहे हो तुम तीनों के तीनों किचन में घुस के? किचन में इतनी जगह भी हो रही तुम्हारे घुसने लायक। हमने कहा तीनों को लगाते हैं आज। ठीक है, मैं बैठ जाती हूँ, खाना तुम ही बनाओ तीनों। इतना तेरा अच्छा कर्म नहीं है मम्मी कि तू बैठ के खा पाए। कर्म ये तो सिर्फ नहीं है नाश्ता है हमारा। मतलब कितने बजे का नाश्ता है? इससे दूध लिया। क्या कितने बजे का नाश्ता है? दूध गर्म करना पड़ेगा प्रिया। क्यों दूध वैसा वाला नहीं है? न गर्म नहीं है, भी डाल देते हैं। कच्चा डाल दे दूध। बंद करना पहले तो। अच्छा तो यहाँ ये उबाली गई है हक्का नूडल्स। कब से रखी थी? आज नंबर आई गया इनका। यस ब्रो। अच्छा वो मम्मी ने हक्का बोला, हग्गा नूडल, हग्गा नहीं बोला इसने। हद हो गई तुम्हारे, तुम हर समय उल्टे सीधे क्यों बोलते हो? अरे पत्ता गोभी, शिमला मिर्च और ये हक्का नूडल पता है, ये दीपा आंटी थैंक यू सो मच, जो आप हक्का नूडल्स आपने मिलने लाए थे वो आज बन गए फाइनली। जो दीपा ने भेजी थी वही है? मम्मी उससे पहले कब बनाए हैं बता? नहीं चाउमीन भी बनी है तब से। अरे मुझे नहीं पता, मैंने तो खा ना, तो दोस्तों मैं खाती ना मैं बनाती ये चीजें, मुझे क्या पता। प्रिया दूध ले लो, ये हर्षित जोशी के हाथ से। 1 मिनट ब्रो। तो मिलने भी चाय बन रही है, ना ना पिला देना यार भिखारी को भी 1 घूंट।
10 रुपए पर गिलास। वो सब तो ठीक है ना, हाँ। लेकिन यहाँ पे मैंने पैकेट रखे थे, पैकेट कहाँ गए? काय के पैकेट थे? हक्का नूडल्स का पैकेट था और वैसे सॉस वगैरह वो थे। ये है ये, वो तो खिड़की में थे जो लाल लाल। कहाँ है पैकेट? मम्मी बहुत सारे पैकेट्स। ओह प्लीज, है ओह प्लीज, क्या क्या? जरूरत पड़ जाएगी। अभी हरियाणा नहीं बोएगी, नॉर्थ आ गए। पागल गई स्टूपिड। हर चीज में लड़ मर रहे हैं, लड़ मर रहे हैं। मैं तो चाह रही बाहर खाना बना देना, किचन मेरे को साफ मिलना चाहिए। हाँ, तीनों जने घुसे हो, तीनों से बोल रही हूँ मैं। औलादें तेरी और है, उनको भी भेज पहले। वो नहीं आ रही है, वो बाहर बैठी है। उन औलादों को क्यों भेजूं मैं? काम तुम बढ़ा रहे हो। 5 हो गए हो तुम, 5 परेशान करने के लिए मुझे। क्या निकम्मी? कुछ स्टॉक मिल गया भैया को। हक्का नूडल्स होगी रेडी, और प्रिया मान लिए बर्तन मम्मी को काम ना करना पड़े जा रहा है, हमने फैलावा करा है। तो प्रिया को हो रही है मम्मी को काम भी ना पड़े जा रहा है और काम भी पड़े जा रहा है। अब बांटने का काम मेरा है दोस्तों, बांटना प्रिया को नहीं आता। कह रही किसी केस में ज़्यादा चले जाता, किसी केस में कम, इसलिए बांट दूँ और मैं बिल्कुल को बांट देती हूँ। देख के तो अच्छा लग रहा दोस्तों। सोच रही आज मैं भी टेस्ट कर लूँ, इसका कलर अच्छा लग रहा है। ये ज़्यादा सफ़ेद नहीं दिख रही है, तो वही मैं अपने लिए ले आई आज दोस्तों। देख के तो अच्छा लग रहा, तो मैंने कहा मैं भी खा के देख लूँ। क्या दे तो दिया, सही औलाद का भी नहीं दे रही, बाद में दूंगी, पहले मैं चख लूँ, क्योंकि चख के मैं देखूँ बस दोस्तों कैसा हो रहा है। लग अच्छा रहा, पर आज मैं खा ही लेती हूँ। एकदम मस्त हो रहा दोस्तों, ये पसंद आया प्रिया, बहुत अच्छा हो रहा है। हाँ, अगली बार से मैं भी यही बनाऊंगी। अब इसको मंगा लेना 1-2 पैकेट और। तो दोस्तों पहली बार खा रही, पर बहुत टेस्टी लगा मुझे। रात के बजे 10:30 और मैं खाना बना के आ गई हूँ दोस्तों। सब्जी तो सुबह की है, तो वही फ्राई कर दी मैंने, और इस समय बनाई रोटी, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले 9 बजे करीब हमने खाया था हक्का नूडल्स। तो मैंने फिर भी रोटी बना दी, जो बच्चों को भूख लगेगी खा लेंगे। और दोस्तों मेरी आँख नहीं खुल रही है, हालत ख़राब हो रही है। तो मैं इसी के साथ आज का ब्लॉग समाप्त करती हूँ। कल फिर मुलाकात करूँगी आपसे एक नए ब्लॉग के साथ। तो आपको आज का ब्लॉग कैसा लगा? अगर आपको आज का ब्लॉग पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही साथ कमेंट करके जरूर बताएं। गुड नाइट दोस्तों, शुभ रात्रि, धन्यवाद।